आसाम में अभी जो जानलेवा बाढ़ आई जिसमें 60 से ज्यादा लोग मारे गए और हम हर साल सिर्फ नंबर गिनते रह जाते हैं। पूरा का पूरा गांव, गाड़ियां, घर और कई बेजुबान जानवर इस चीज के शिकार हो गए। कई लोगों ने पेड़ों के सहारे अपनी जान बचाई है और अब कुछ लोग सड़क के किनारे सोने को मजबूर हो गए। फिलहाल तो लोकल्स, आर्मी और एनडीआरएफ के जरिए इनको रिलीफ पहुंचाया जा रहा है। देखो, हर साल आसाम नेचुरल डिजास्टर को फेस करता है क्योंकि आसाम में 120 से ज्यादा नदियां हैं। देखो, आसाम 3 तरफ से पहाड़ों से घिरा हुआ है जिसकी वजह से इसके मिडल में सारा पानी जमा हो जाता है और आसाम की ज्योग्राफी ऐसी है कि हम ब्रह्मपुत्र नदी को कंट्रोल नहीं कर सकते। ये मानो कि आसाम की जो संरचना है एक कटोरे की तरह है, एक डलवा कटोरा। अब आसाम गवर्नमेंट को एक फुल प्रूफ प्लान बिल्ड करना होगा, वरना आने वाले समय में बाढ़ की समस्या और भी ज्यादा बढ़ जाएगी। वैसे आसाम के पास एक अलर्ट सिस्टम ऑलरेडी है, लेकिन अब उसमें इंप्रूवमेंट करने की आवश्यकता है।